एक बार की बात है, एक गरीब तोता अपने दो छोटे छोटे बच्चों के साथ एक पुराने पेड़ के खोखले में रहता था। खाने के लिए उसके पास बहुत कम दाने होते थे। फिर भी वह रोज मेहनत करके दूर दूर से अपने बच्चों के लिए खाना लाता था। एक दिन तेज तूफान आया और पेड़ गिरने लगा। तोते ने हिम्मत नहीं हारी। वह अपने पंख फैलाकर बच्चों को बचा लिया। तूफान के बाद जंगल के जानवरों ने उसकी मदद की और नए घर बनाने में साथ दिया। गरीब तोता और उसके बच्चे फिर से खुश होकर रहने लगे। अभी भी कोई लाइक, सब्सक्राइब नहीं करता।